अब हम खेलेंगे 3D फ्लाइंग RC प्लेन। तो अब हम इसको बैक कर रहे हैं और ये देखिए ये है, इसको हम क्लिक करेंगे और ये आ गया, सब कुछ सही है। और अभी आएगा, जल्दी आ जा भाई, 90% हो चुका है। ठीक है, तो इसका नाम है रियल RC फ्लाइट सिमुलेटर। डन। ठीक है, अगर आपको चलाना है तो इसको ऐसे चलाना पड़ेगा। वीडियो देखने तो दोबारा सर्च करना। चलो बंद करते वीडियो, बोलते हैं ऐसे।